आज हम बात करेंगे Siemens की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के बारे में। ये प्रोडक्ट आप अपनी स्क्रीन पे अनबॉक्स होता हुआ देख रहे हैं। ये Siemens कंपनी ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है अपनी फ्रंट लोड कैटेगरी में। Siemens की IQ 500 सीरीज का ये मॉडल है जो आता है 8 kg कैपेसिटी में। तो Siemens की वॉशिंग मशीन भी एनर्जी एफिशिएंट होती है और वाटर एफिशिएंट भी होती है। एंड इसके ड्रम डिजाइन की बात करें तो वेब ड्रम डिजाइन आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक वाटर नोजल आपको देखने को मिलेगी जिसके थ्रू वाटर स्प्रे होता है इसके ग्लास डोर के ऊपर। IQ ड्राइव मोटर आपको Siemens की इस फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के अंदर मिल जाती है। एंड Siemens की ये वॉशिंग मशीन आती है एंटी वाइब्रेशन डिजाइन के साथ।